हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त सूरज। स्वागत करता हूं आपके मेरे इस चैनल टेक वाईसी में। दोस्तों, अगर आप एक पबजी लवर हैं तो आज की वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला टॉप 5 रिंगटोन्स पबजी के लिए। यहाँ पर अगर हम बात करें तो आपको बहुत सारे आप जो है सर्च मारते होंगे रिंगटोन्स के बारे में, लेकिन टॉप 5 रिंगटोन्स वो भी पबजी की, ये किसी ने आपको नहीं बताया होगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर मैं बता दूं कि मैं आपको टोटल 5 रिंगटोन्स के बारे में बताने जा रहा हूँ, जिनमें से जो एक रिंगटोन है वो मैं आपको यहाँ पर प्ले करके सुना देता हूँ। आप देख सकते हैं कि मैंने एक रिंगटोन को डाउनलोड कर रखा है, तो इसका नाम है JBX PUBG। तो आप इसे जो है बड़ी आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, ये कुल 2 मिनट 28 सेकंड की सिर्फ एक रिंगटोन है। आप चाहे तो इसे पूरा सुनकर आपको जहां से पसंद हो आप वहां से ट्रिम कर सकते हैं और उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि ये तो एक रिंगटोन हुई, बाकी के बच्चे 4 आपको कहां से डाउनलोड करनी हो, सारे का डाउनलोड लिंक कहां से मिलेगा। तो उसके लिए कुछ नहीं करना, आपको सिंपली जाना है मेरे यूट्यूब चैनल पर। आप जैसे ही मेरे यूट्यूब चैनल को खोलेंगे, आप जहाँ पे वीडियोस देख रहे हैं उसी वीडियो की किसी भी वीडियो का आपको सिंपली डिस्क्रिप्शन को खोल लेना है। जैसे आप डिस्क्रिप्शन को खोलेंगे तो आपको यहाँ पर एक लिंक मिलेगा जिसका नाम है ऐप लिंक। आपको सिंपली इसको गूगल क्रोम में खोल लेना है। गूगल क्रोम में आप जैसे खोलेंगे तो सिंपली आपके पास एक वेबसाइट खुल आएगी। आपको यहाँ देख सकते हैं 8 अप्रैल टॉप 5 पबजी रिंगटोन। तो आपको यहाँ पे डायरेक्ट डाउनलोड लिंक दिया है मैंने और डायरेक्ट नाम लिखा हुआ है। आपको सिंपली कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ पर लिंक पर क्लिक करके उसको डाउनलोड कर लेना है। जैसे यहाँ पर JBX PUBG मैंने इस पर क्लिक किया तो ये वापस पूछा कौन से ब्राउजर से, मैंने क्रोम सेलेक्ट कर दिया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो फाइल है वो डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। मैं डाउनलोड कर दूं तो डाउनलोड हो जाएगा। तो आप इस तरीके से सिंपली इन 5 रिंगटोन्स को जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। आई होप दोस्तों कि आपको आज की वीडियो पसंद आई। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाले किसी भी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ को आप मिस ना करें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं बाइंड अप करते हैं और मिलते हैं अपनी अगले किसी वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।